तो हमारे रहीम भाईजान कहते हैं कि 1 to 5 का साउंड नहीं बन रहा। भाईजान इसका हेड सिलेंडर का भी काम करवाया, तो ये आप ये देखें जिस भाई से काम करवाया उसने ना तो इसकी ये रबड़ चेंज किया कारपेंटर की, ठीक है, उसके बाद ये फ़िल्टर की हालत चेक करें। कमाल है यार वैसे काम करने वालों की भी, कि आप ये चीज़ चेक करें कि वो भाई ने इसका फ़िल्टर तक साफ़ करने की ज़हमत नहीं की। भाई कहते हैं कि 1 to 5 स्लो पे नहीं खड़ा होता, चलते चलते बंद हो जाता। आप ये देखें कि वो फ़िल्टर या ये पाइप भी चेंज नहीं किया। मैंने ये पाइप वगैरह लगाया, पाइप वगैरह लगा के इंशाल्लाह भाई को सेट करके साउंड बना के देते हैं। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।